कफ सिरप पीने की वजह से राजस्थान में हुए बच्चों की मौत का अभी न्यूज़ में जो है वो चर्चा चल रही है। इसी के बारे में 3 पॉइंट्स आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली चीज़, अगर आपके घर के अंदर छोटे बच्चे हैं जिन्हें कफ हुआ है तो होम रेमेडीज़ ट्राई कीजिए। अगर आपके घर में जिंजर होगा तो उस जिंजर को गर्म पानी में डालकर उबालिए, वो पानी बच्चों को पिलाइए, उससे भी अच्छा खासा इफ़ेक्ट पड़ता है, या फिर उन्हें भाप दीजिए। ये होम रेमेडीज़ ट्राई कीजिए। अगर मान लीजिए ये चीज़ें ट्राई करने के बाद भी फ़र्क नहीं पड़ा और आप कफ सिरप ले आइए, तो डोज़ उसका जो है वो कम रखिए। ज़्यादा डोज़ देने से जल्दी इफ़ेक्ट दिखेगा। ये जो आपके मिसकंसेप्शन है आपका, उसे दूर कीजिए। थर्ड थिंग, कि 5 साल से अंदर के जो बच्चे हैं, उन्हें स्ट्रिक्टली कफ सिरप मत दीजिए आप। होम रेमेडीज़ ही ट्राई कीजिए और होम रेमेडीज़ से ही अच्छा खासा फ़र्क जो है वो आपको दिखने लगेगा। 5 साल के अंदर के जो भी बच्चे हैं, उन्हें कफ सिरप से दूर रखिए। शुक्रिया।